हेलो दोस्तों, आज की इस वाली वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग जो है यूट्यूब शॉर्ट से कैसे अर्निंग कर सकते हो। गाइस, बहुत सारे बंदे यूट्यूब शॉर्ट से जो है हज़ारों रुपये कमाते हैं महीने के। और आप में से भी बहुत सारे बंदे जो है भाई यूट्यूब से पैसा कमाना चाहते हैं। गाइस, तो मैं आपको दो तरीके बताऊंगा जिससे कि आप लोग शॉर्ट वीडियो से भी अर्निंग कर सकते हो। बहुत सारे बंदे तो भाई अर्निंग के चक्कर में शॉर्ट वीडियो ही नहीं बनाते। तो चलो मैं बताता हूँ कि आप लोग जो है शॉर्ट वीडियो से कैसे अर्निंग कर सकते हो। गाइस देखो, मेन दो मेथड है। पहला मेथड तो आप सभी को पता है कि भाई अगर हम लोग की वीडियो जो है ब्राउज फीचर से कोई बंदा देखता है तो उसके जो है हमें यूट्यूब पैसे देता है। और गाइस दूसरी जो चीज़ है गाइस वो है फ़ंड, जो कि अभी यूट्यूब ने रिलीज़ किया था। आप सभी को पता है कितनी बड़ी तादाद में जो है उन्होंने फ़ंड रिलीज़ किया था। गाइस ये फ़ंड सिर्फ और सिर्फ उन्हीं बंदों को मिलता है जिनकी वीडियो के ऊपर व्यू मिलियंस में जाते हैं। गाइस जिन भी बंदों की वीडियो मिलियंस में व्यू जाते हैं उनको हर महीने जो है यूट्यूब फ़ंड मिलता है।